हाय दोस्तों, आई एम यूसुफ, यू आर वाचिंग एनिमल और वाईके। आप सबका बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल पे। तो आज हम बात करने वाले हैं बकरी पालन शुरू कैसे कर सकते हो आप। उसके लिए मैं आपको कुछ पॉइंट्स बताऊंगा, उसके वो सोच के आप आसानी से अपना बकरी फार्म, जो भी गोट फार्म है, वो आप स्टार्ट कर सकते हो। तो इसके लिए आपको कुछ बातों को ध्यान में रखना बहुत ही ज़रूरी है। तो सबसे पहले अगर हम बात करें पहले पॉइंट की, तो लोकेशन आपका फिक्स होना चाहिए, यानी कि आपको लोकेशन डिसाइड करना पड़ेगा कि आपको कहाँ पे अपना न्यू गोट फार्म ओपन करना है। यानी कि आपका जो गोट फार्म है वो कौन से लोकेशन पे होना चाहिए, ये आपको डिसाइड करना है। उसके बाद बात आती है गोट ब्रीड की, यानी कि कौन सी नस्ल के बकरियों का आपको पालन करना है या फिर कौन से बकरों का आपको पालन करना है। तो ब्रीड सोचने से पहले आपको ये बात ध्यान में रखना पड़ेगा कि आपको कौन से मार्केट में अपने बकरे या फिर बकरियों के बच्चे जो है वो सेल करना है। तो उसके लिए आपको डिसाइड करना पड़ेगा कि आपको मटन मार्केट में अपना बकरा जो है वो सेल करना है या फिर कुर्बानी मार्केट के लिए या फिर ब्रीडिंग पर्पज़ के लिए। वो हिसाब से आप डिसाइड कर सकते हो कि आपके लिए कौन सी ब्रीड लाभदायक होगी। तो जैसे मटन मार्केट के लिए आपको कौन सी ब्रीड लाभदायक होगी वो आपको सोचना पड़ेगा। तो ये था दूसरा पॉइंट, यानी कि आपको लोकेशन पहले डिसाइड करना पड़ेगा। उसके बाद आपको ब्रीड कौन सी रखनी है वो डिसाइड करना पड़ेगा। उसके बाद तीसरी बात आती है, अगर आप न्यू गोट फार्मर हो तो सबसे इतने छोटे इन्वेस्टमेंट से आप स्टार्ट करें, यानी कि बड़ा इन्वेस्टमेंट आप बिल्कुल भी ना करें, क्योंकि गोट फार्म जितने भी बड़े बड़े खुलते हैं उतने जल्दी वो बंद भी हो जाते हैं, क्योंकि वो ज़्यादा सोच के अपना गोट फार्म स्टार्ट नहीं करते हैं। तो सबसे पहले उसका एक्सपीरियंस लेने के लिए गोट फार्म कैसे चलता है, उनमें कैसे बकरियों को रखा जाता है, उसके एक्सपीरियंस के लिए आप छोटे इन्वेस्टमेंट में अपना गोट फार्म जो है वो स्टार्ट करें। उसके लिए आप ज़्यादा बकरियों को सबसे पहले ख़रीदें नहीं, बिल्कुल भी। सबसे पहली स्टार्टिंग आपसे कम बकरियों से होनी चाहिए। तो मिनिमम आपके पास 5 बकरी और 1 मेल, यानी कि 1 बकरा, इससे आप स्टार्ट कर सकते हो, जिससे आपको एक्सपीरियंस मिलेगा। इसमें आपको समझेगा कि गोट फार्म में कौन सी चीज़ों की ज़रूरत होती है और कौन से मुसीबतों का सामना करना पड़ सकता है। ये सारे एक्सपीरियंस होने के बाद आप अपने बकरियों को बढ़ा सकते हो या फिर अपने बकरों को बढ़ा सकते हो। तो उसके बाद एक्सपीरियंस लेने के बाद आपको कोई भी रिस्क नहीं होगा। उसके बाद आपको पता चलेगा कि इनमें कौन सी अच्छी बातें हैं और कौन सी बुरी बातें हैं। तो यही तीसरा पॉइंट यही है कि आप कभी भी कम इन्वेस्टमेंट से गोट फार्म स्टार्ट करें। उसके बाद आता है गोट फार्म के कंस्ट्रक्शन की बात। तो आप बिल्कुल भी हेवी कंस्ट्रक्शन ना करें, क्योंकि आगे जाके अगर आपको इसमें कामयाबी ना मिले तो इसमें बहुत ही आपको नुकसान हो सकता है। इसीलिए आपको, मैंने जैसे कहा, 5 बकरियां और 1 बकरे से शुरुआत करें। और आप शेड जो है वो बकरियों का जो कंस्ट्रक्शन है वो आप छोटे कंस्ट्रक्शन के रूप में करें। जितना 5 बकरियों के लिए काफ़ी होगा उतने में ही आप पहले संतुष्ट रहे, उसमें आप एक्सपीरियंस लें। तो उसके बाद आप अगर इसमें आपको एक्सपीरियंस अच्छा मिल जाए और आपको सारी बातें समझ में आ जाए तो आप हेवी कंस्ट्रक्शन बिल्कुल भी कर सकते हैं। तो ये कुछ पॉइंट्स थे, वो ये आपको दिमाग में रखना बहुत ही ज़रूरी है अगर आप नए गोट फार्म की शुरुआत करना चाहते हो, बकरी पालन की शुरुआत करना चाहते हो। तो ये सारी पॉइंट्स का आपको ध्यान रखना पड़ेगा। तो आज के वीडियो में इतना ही, उम्मीद है आपको अच्छा लगा।